चलिए आज आपको हम फलों की दुनिया में लेके चलते हैं। ये देखिए सेब, ये भी सेब ही है, ये टेंजरीन है, ये मौसम्बी है, संतरा है, ये भी सेब है, ये अनार है, ये सेब है, ये मौसम्बी है, ये ड्रैगन फ्रूट है, ये अनानास है, मौसम्बी है, अनार है, चीकू है।